ईरान में इस वक्त भयंकर धमाके हो रहे हैं। इजराइल ने ईरान पर सीधा हमला बोल दिया है और अमेरिकी अधिकारियों ने कंफर्म किया है कि इस स्ट्राइक में अमेरिका भी शामिल है। याद है ना, मैंने अभी बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप ने 2003 वाली इराक वॉर की स्क्रिप्ट निकाली है और बस ऊपर ईरान लिख दिया है। तेहरान का आसमान धुएं से भर गया है और ट्रंप चाचा का ऑपरेशन मिडनाइट हैमर फुल एक्शन में आ गया है। मसाला तो ये है कि कल तक जो टीम आपस में लड़ रही थी, आज वो ईरान के न्यूक्लियर ठिकानों को दहलाने में एक हो गई है। 2003 में सद्दाम था, आज खमेनेई है। चेहरा बदला है पर अमेरिका की कहानी वही पुरानी है। तो क्या ये हमला ईरान को घुटनों पर ले आएगा या ट्रंप का ये दांव उल्टा पड़ेगा? आपको क्या लगता है? कमेंट्स में अपनी राय बताओ और ऐसी ही ताजा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब ठोको।